So today Divi is going to do short vowel sound again. ये एक different type की activity है. All these activities I'm sharing with you so that you get idea कि कैसे आप बच्चे को different type की activities में involve कर सकते हैं ताकि आपका बच्चा बोर भी नहीं हो और एक चीज़ को अगर आपका बच्चा multiple times करेगा तो automatically वो चीज़ें आपके ब्रेन बच्चे के ब्रेन में फिट हो जाएंगी. ठीक है. This is Divi. तो which vowel? Good. Okay. This is Divi. This is How much mouth is opening, Divi? No. This is not pen. वो तो किचन वाला पेन हो जाता है. Pen. This is pen. Less mouth is opening. तो जब when we have जब less mouth open होता है तो ई वाला वाउल आता है. ठीक है. एग वाला एग वाला. ठीक है. तो आपको बच्चे को इस तरह से जो जिनमें कंफ्यूजन होता है ना वो वाली साउंड की एक्टिविटी जरूर बच्चे को देनी है ताकि उसका कंफ्यूजन दूर हो. ये क्या है दीदी? यहाँ से स्टार्ट करो. एंड ये ग है. ये दिस इज लोग. ओके. तो ल ओ ग. O. दिस इज zip. Very good. Z. Yes. S dot. छोटा सा डॉट होता है बच्चा ऐसे. ठीक है. दिस इज हट. बोलो. है फ्रॉम वेयर साउंड इज कमिंग. हाँ. तो जब थ्रोट से साउंड इज कमिंग इट मीन्स कि यू आएगा. है ना. दिस इज जैम. नॉट जैम. दिस इज जैम. How much mouth is opening? How much mouth is opening? बोलो आगे. लेस ना. तो कौन सा वाउल आता है लेस में? एग वाला. जम. स्लीपिंग लाइन. तो इस तरह से आप बच्चे को बार बार करवाएंगे ना तभी आपके बच्चे का कंफ्यूजन दूर होगा. ऐसा नहीं है कि एक बार करवा देंगे और हो जाएगा. ओके. दिस इज डॉट. ड ओ. और अपने बच्चे को बुलवाइए. बुलवाने से ही उसकी टंग की प्रैक्टिस होगी. बुलवाने से ही उससे पिन बोलने से ही उसको पता चलेगा. और देन लाइक दिस इज हाउ ही विल बी एबल टू डू और ही और शी की स्पेलिंग कैसे करनी है अकॉर्डिंग टू द. बेटा फोनिक साउंड ऑफ ई इज अ. What will come here? This is not pen. This is pa. Which vowel will come? तो ih करो. Where is your eraser? Okay. This is not e. This is ih. हाँ. तो इह जो साउंड होती है वो आई वाउल की होती है. ओके. दिस इज शन. यस. फ्रॉम वेयर साउंड इज कमिंग. यस. तो इस तरह से आप अपने बच्चे को करवा सकते हैं. घर पर आप खुद ही करवा सकते हैं. आपको किसी ट्यूटर की ज़रूरत नहीं है. स्कूल की भी ज़रूरत नहीं है. और ऐसे ही खेल खेल में जस्ट 5 मिनट की एक्टिविटी है. आप उनका बच्चे को करा सकते हैं. देवी सर थैंक यू. Thank you. बाय बाय. Bye bye.